going to get trained. They are become going to complete their B courses. But now they are confused in this pandemic. How they will get the employment? How they will get recruited in various sectors? And what is the chances and how they can get positively in various sectors? So in this time, our S.N. Patel Institute is with our students. Our institute organized many technical events consistently for our students to gain knowledge in various aspects of life for personal and technical growth. Today, training in placement cell of our institute is organized this webinar to boost confidence of our students to make them aware about training and recruitment process by improving their communication skill and personality development to get higher in various government sector. Today, our speaker, Professor Mr. Dudat sir, is with us. So I request Dr. Arif Bakshi sir to give the introduction of our speaker and start the session. Thank you, sir. Thank you very much, madam, for giving me the opportunity to introduce our respectable speaker of today. Mr. Dudat sir is the head of business in various reputed organizations and firms. He is having a very vast experience in training and placement sector of different fields. So now, without wasting much time, I will request Dudat sir to kindly introduce himself to our audience so they can get the idea about this legendary person like you, sir. Okay, so sir, over to you, sir. Okay, sir. Thank you. Yeah, hi friends. I'm Hasmukh Dudat. I'm basically mechanical engineering. I have done my engineering from LD College of Engineering in 1997. I have done engineering job for at least 8 years, and I was working at that time as a project head. And apart from that, I am dealing with the education industry as well for last 21 years. And I'm running my various vocational training institute for 20 years in Surat. Since 2014, I am a skill development partner under the NSTC Skill India program. And I deal with the youngster for getting the job and the educational gap or something, the gap between the industry and education sector for getting the best placement in the industry. So this is all about me, and today my topic is the opportunity available in private sector banks, as well as what are the importance of good communication skill and personality development. So first I will talk about the banking sector opportunity. In morning session you will learn about the private sector government bank job opportunity. Today I am speaking about this private bank job opportunity, because the both bank job opportunity are same for, and it is quite good as well. So what is private bank, and why people are wish, or why youngster are willing to take the private sector bank job as well? Because nowadays the demand of banking job is increasing day by day. So what is the basic difference between private bank and government bank? The difference is nothing but because private bank is run by some companies or some organization under the RBI section, and public sector, that is government bank, is run by the government, probably mostly by the government. The recruitment process of the government bank is a stereotype, and that will be designed by the government, that they arrange it two examination, IBPS examination every year for the government bank job requirement. So candidate apply through IBPS examination twice in a year. They appear for the prelim examination of IBPS. If they clear prelim examination, they go for the main examination of IBPS. And if they clear main exams, then they are eligible for the personal interview. So once you clear this main prelim exam, main exam and interview, then and then you are eligible for the government bank job. And the posting will depend about the vacancy available at the various state. Now consider for the private sector bank. Private sector bank has no such a long procedure. They only take one or two interviews for the eligible candidate, and on the basis of that interview, they will offer the job to the suitable candidate. So what are the requirements, what are the procedures, how they will
acquire the candidate, how they will select the candidate, how they will source the candidate from the market. So private sector bank normally पहले क्या था कि private sector banks college में जाती थी 2015-16 की बात करता हूँ तो bank college से campus करती थी वहाँ से कुछ candidate को select करती थी उन लोगों को एक 2 से 3 महीने का एक stipend देके एक training करती थी और उसके बाद उसको final appointment करती थी लेकिन बैंकिंग इंडस्ट्री प्राइवेट सेक्टर बैंकिंग बहुत हैवीली काम करती है बहुत अग्रेसिवली काम करती है तो उन लोगों को ये प्रोसीजर थोड़ा क्यूबर्सम लगा उन लोगों को लगा कि वी आर वेस्टिंग अवे रिसोर्सेज टाइम मनी एवरीथिंग 3 महीने के बाद भी वो कैंडिडेट सही है कि नहीं इतना खर्चा करने के बाद भी उसको एक रिजल्ट जो चाहिए था और नहीं मिला था तो 2016 के बाद उन लोगों ने एक प्रोसीजर चेंज कर दिया अभी प्राइवेट सेक्टर का रिटेल ब्रांच बैंकिंग जो जॉब है जो एक पोस्ट जॉब रोल है जिसमें आपको कैशियर टेलर रिलेशनशिप मैनेजर सीसीई सीसीओ सीएसओ जेआरई ये सभी पोस्ट के लिए उन लोगों ने रिक्रूटमेंट का एक प्रोसीजर यही बनाया कि अभी वो उस टाइप का रिक्रूटमेंट सीधा असेसमेंट पार्टनर के थ्रू ही करेंगे गुजरात में या पूरे इंडिया में 5-6 ऐसे असेसमेंट पार्टनर है जो यंगस्टर के साथ काम करते हैं उन लोगों का एक असेसमेंट करते हैं उसका एक बेसिक इंटरव्यू करते हैं बैंक जॉब के लिए अगर असेसमेंट और इंटरव्यू के दौरान उन लोग को अगर कैंडिडेट सही होता है तो उन लोगों को डायरेक्टली लाइनअप करवाते हैं बैंक जॉब के लिए अगर ये असेसमेंट और इंटरव्यू में फेज में कैंडिडेट में कुछ लैप्सेस दिखते हैं कुछ टेक्निकलिटी का कमी दिखता है कुछ स्किल का खामी दिखता है तो कैंडिडेट को सजेस्ट करते हैं या फिर उन लोगों को ट्रेन करते हैं तो जब कैंडिडेट को प्रॉपरली प्रिपेयर किया जाता है प्राइवेट सेक्टर बैंक में काम करने के लिए तो कैंडिडेट की पीटी बन जाती है जो लोग रेडी होते हैं प्राइवेट सेक्टर बैंक में काम करने के लिए तो ऐसे कैंडिडेट का अगर पीटी असेसमेंट पार्टनर लोगों के तक तैयार होता है तो बैंक उन्हीं में से वो लोग को सिलेक्ट करते हैं जब भी प्राइवेट सेक्टर बैंक में कोई रिक्रूटमेंट आती है तो दे कनेक्ट विद द असेसमेंट पार्टनर और ट्रेनिंग प्रोवाइडर पार्टनर उन लोगों के साथ बोला जाता है कि सर वी डू हैव अ रिक्वायरमेंट ऑफ 5 कैशियर 5 टेलर या 5 कस्टमर सर्विस ऑफिसर तो असेसमेंट पार्टनर को इंटरव्यू लाइनअप करवाते हैं अगर इंटरव्यू में आपका सिलेक्शन हो जाता है तो विद इन 1 or 2 days आपको ऑफर लेटर बैंक दे देती है और ये जो जॉब मिल रही है वो ऑन रोल जॉब मिल रही है ऑफ रोल नहीं है कोई थर्ड पार्टी या कोई कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम वाली जॉब नहीं दैट मीन्स IBPS एग्जामिनेशन क्लियर करने के बाद आप जो जॉब आपको बैंक देने वाली वही जॉब प्राइवेट सेक्टर बैंक आपको दे सकती है आप RBI के अंडर में बैंकर बन सकते हैं तो IBPS एग्जामिनेशन में नॉर्मली 20 लाख से लेकर 50 लाख लोग एक साल अप्लाई करते हैं एक साथ अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे जब 5,000 की रिक्वायरमेंट है 50 लाख लोगों ने अप्लाई किया है क्योंकि वो ऑल इंडिया एप्लीकेशन होता है तो वहाँ पे चांस सिलेक्शन में मोड पे आने के लिए या उसमें जॉब लेने के लिए आपको बहुत वेट करना पड़ता है बहुत प्रिपरेशन करना पड़ता है बहुत धीरज रखना पड़ता है तब जाके और अगर आपका नसीब साथ दिया तब जाके आपका गवर्नमेंट बैंक में जॉब हो सकता है जबकि प्राइवेट बैंक में आपको सिर्फ थोड़ा प्रिपेयर हो जाना है बैंक की जो रिक्वायरमेंट है होगा अगर आपने पहले से प्रिपरेशन करके रखा है तो प्राइवेट बैंकों में सिर्फ इंटरव्यू होता है इंटरव्यू में अगर आपका सिलेक्शन हो गया तो आपका ऑफर लेटर सीधा जनरेट हो जाता है तो प्राइवेट बैंक में जॉब लेना बहुत इजी है मतलब कंपटीशन जो है वो क्वालिटी लोगों के साथ मास के साथ कंपटीशन नहीं है और सिलेक्शन प्रोसीजर इतना फास्ट होता है कि शायद 2-3 महीने में तो आपके पास प्राइवेट बैंक का जॉब आ जाता है अभी प्राइवेट बैंक में ऑन रोल जॉब अगर लेते हैं मिलती भी है तो उसमें क्या क्या बेनिफिट है सैलरी कंपेरिजन हम गवर्नमेंट बैंक और प्राइवेट बैंक में गिने तो शायद 2 से 5 हजार का ही डिफरेंस है इनिशियल एंड लेवल के जॉब के लिए और ऑन रोल जॉब आपको मिल रही है इधर वो गवर्नमेंट में है या प्राइवेट में अगर ऑन रोल जॉब मिल रही है तो आप RBI के अंडर की बैंकर बने हो तो आपको RBI जो बैंकर्स के रूल्स एंड रेगुलेशन या जो फैसिलिटी या जो इंसेंटिव या बेनिफिट प्रोवाइड करने वाली हो सब बेनिफिट के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं तो दूसरी कोई जॉब करने से पहले प्राइवेट बैंकों में या कोई भी बैंक में जॉब करने का क्या क्या फायदे हैं पहले ये जानना बहुत जरूरी है तभी है जाके हमारे दिमाग वहाँ पे काम करता है हम करियर के लिए कुछ सीरियस बनते हैं तो सबसे बड़ा बेनिफिट प्राइवेट बैंक में ये है कि एक तो सैलरी का टाइम कोई भी बैंक प्राइवेट हो या गवर्नमेंट सैलरी टाइमिंग फिक्स होता है जो 30 या 1st डेट को सैलरी सबके अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है स्टाफ के अकाउंट में सो टाइम से सैलरी मिल जाता है हैंडसम सैलरी भी स्टार्टिंग सैलरी 15 से लेकर 30 हजार प्राइवेट बैंक भी देती है जबकि गवर्नमेंट बैंक 18 से लेकर 35 हजार देती है सो सैलरी अमाउंट भी अच्छा है स्टार्टिंग में
और आगे बात करें तो पीएफ डिडक्शन स्टार्ट हो जाता है। आप ऑन रोल पे जॉब पे हो तो आपको ये सबसे बड़ा बेनिफिट मिलता है कि आपका पहले महीने से ही आपका पीएफ अकाउंट स्टार्ट हो जाता है। सो आपका एक सेविंग स्टार्ट हो जाता है, ऑलमोस्ट 2500 रुपया से लेकर 3500 या 4000 तक का सेविंग स्टार्ट होता है पहले महीने से। तो एक बड़ा एडवांटेज है आपके लिए, एक सेविंग, आपका फ्यूचर सिक्योरिटी स्टार्ट हो जाती है। 4 साल या 5 साल आप बैंकिंग एंड फाइनेंस इंडस्ट्री में निकालते हैं तो आप ग्रेजुएटी के लिए भी एलिजिबल हो जाते हैं। ग्रेजुएटी का क्या फायदा है कि आपको बेसिक सैलरी का 4.5% से 5% ग्रेजुएटी होता है। तो पीएफ का सेविंग तो स्टार्ट हुआ ही था, साथ में ग्रेजुएटी का भी सेविंग हो रहा है, तो आपके लिए और एक सिक्योर फ्यूचर बन रहा है। बैंक में जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हैं तो आपका पूरा सैलरी वाइड करता है, 20,000, 25,000, 30,000 की सैलरी के स्लैब में जाते हैं तो आप इनकम टैक्स के स्लैब में आ जाते हैं, तो आपको टैक्स पे करना पड़ता है। तो बैंकर्स क्या करता है, टैक्स बचाने के लिए कुछ ना कुछ सेविंग्स कर रखता है टैक्स सेविंग स्कीम में। तो उससे क्या होता है, आपको फोर्सफुली समझो तो फोर्सफुली, लेकिन एक सेविंग आपका स्टार्ट हो जाता है अलग से। तो आप हम कोई छोटी मोटी कोई भी जॉब करते हैं, अगर हम दूसरी कोई जगह पे है, हमारा सैलरी 20,000 है या 25,000, लेकिन हमारे खर्चे ही इतने हैं कि हम सेविंग्स चाहे तो भी नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे केस उल्टा है, यहाँ पे हम चाहते तो नहीं है लेकिन फिर भी फोर्सफुली हमारा डिडक्शन पीएफ का होता है, हमें टैक्स बचाने के लिए सेविंग करना पड़ता है, हमारे एलिजिबिलिटी की वजह से हमारी ग्रेजुएटी बनती है, तो कुछ ना कुछ सेविंग फोर्सफुली तो फोर्सफुली लेकिन स्टार्ट होती है। तो ये सेविंग जब आप लंबे लॉन्ग रन पे जाते हो, 30 साल या 35 साल जॉब करते हो, तो बहुत सारी हैंडसम अमाउंट बनती है जो आपने कभी सोचा भी नहीं था। आपने कभी कोई बैंकर को पैसे किसी से मांगते हुए नहीं देखा होगा, क्योंकि उसका वेल प्लान होता है। करियर बैंकर्स का करियर है ना, एक वेल प्लान रेस्पेक्टेड करियर होती है, एक इज्जत वाली करियर होती है और एक फाइनेंशियली एक स्टेबल करियर होती है, क्योंकि सैलरी आना तय है, कितना आना तय है, कितना सेविंग करना तय है, कितना सेविंग आपका मंथली हो रहा है, वो सब एक सिस्टम से होता है। तो बैंकर्स का लाइफ है ना, हम जैसे लोगों के जैसा नहीं होता है, वो सिस्टमेटिक रहता है। तो यही एक सबसे बड़ा बेनिफिट है कि लोग आजकल बैंकर के पीछे भाग रहे हैं, बैंक जॉब के पीछे भाग रहे हैं। कोरोना काल में सबको पता चला, सब पूरी दुनिया घर पे बैठी थी, 2-4-5 सर्विसेज थी जो चल रही थी, उसमें कौन था, एक तो पुलिस लाइन थी जिसमें रिस्क था, लोगों के साथ जाना पड़ता था, धूप में काम करना पड़ता, कहीं पे भी काम करना पड़ता था, रिस्क जोन में थे। दूसरा था मेडिकल लाइन, तो कोविड पेशेंट के सामने जाना पड़ता था, वहीं पे भी रिस्क था। तीसरा लाइन था बैंकिंग, तो बैंक में क्या था, पूरा बैंकिंग चल रहा था, 33% स्टाफ या फुल स्टाफ के साथ था, वर्क फ्रॉम होम कर रहे हो या ऑफिस में जाके कर रहे थे। गवर्नमेंट या पुलिस भी ऐसे ही इमरजेंसी केस में भी सबको बैंकर को अलाउ कर रहे थे कि आप जा सकते हो, क्योंकि आप एसेंशियल सर्विसेज जोन में आते हो, फाइनेंशियल सिस्टम या फाइनेंशियल इंडस्ट्री चलनी चाहिए इस जोन में आ रहे हो, तो आप बैंकर हो तो आपके लिए वो सब परमिटेड था। आपको सैलरी भी, हर एक बैंकर का कितना भी लॉकडाउन हुआ, सब कॉलेज ने सब स्टाफ का सैलरी में कटौती किया है, लेकिन बैंकिंग का ऐसा नहीं है, बैंक ने पूरा सैलरी दिया है, फिर आप घर पे बैठे हो या ऑफिस में जाके काम कर रहे हो। तो इतना रिलायबिलिटी वाला जॉब, इतना सेफ्टी वाला जॉब, इतना सिक्योरिटी वाला जॉब और इतना रिस्पेक्ट वाला जॉब तो बैंक का जॉब भी हो सकता है। और हम बेनिफिट की बात करें तो बैंकर्स जो लोग अपने पैरोल पे स्टाफ होता है उसके लिए मेडिक्लेम पॉलिसी भी निकालता है, करीबन 2.5 लाख से 4.5 लाख का मेडिक्लेम आपके लिए वो निकालता है, जिस केस में वो मेडिक्लेम पॉलिसी में आपको प्लस आपके नीचे आपके 3 डिपेंडेंट को इन्वॉल्व कर सकते हो, मम्मी पापा भाई बहन को इन्वॉल्व कर सकते हो। तो मेडिक्लेम लेने घर से आपको अलग से मेडिक्लेम लेने की जरूरत नहीं रहती, जो करीबन 15 से 20 हज़ार एक साल के लिए हो जाता है, जो आपका एक सेविंग बन जाता है। बैंक आगे जाओ तो बैंक अपना स्टाफ के लिए इंश्योरेंस पॉलिसी निकालती है, उस इंश्योरेंस पॉलिसी में क्या होता है कि आपको अलग से कोई इंश्योरेंस अपना लेने की जरूरत नहीं है, करीबन 25 लाख से लेकर 35 लाख का एक लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी आपके लिए बैंक लेके रखती है। सो इनकेस हमें कुछ हो जाता है तो वो लाइफ इंश्योरेंस का जो भी अमाउंट होता है अपनी फैमिली को मिलता है। बहुत कम कंपनियाँ हैं जो अपने स्टाफ का लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी निकालती है, तो ये बड़ा एडवांटेज है, आपको अलग से इंश्योरेंस लेना चाहो तो चलने की जरूरत नहीं है। सो आपका सैलरी हो गया, आपका मेडिक्लेम हो गया, आपका पीएफ डिडक्शन हो गया, आपका लाइफ इंश्योरेंस हो गया, उसके और आगे जाओ तो थोड़े पड़े हो, फिर आपका मतलब जॉब स्टार्ट हुआ है, थोड़ा अच्छा जॉब है तो बड़ा घर लेने की या नया घर लेने का सोचते हो तो हाउसिंग लोन लेने की आपको सबको जरूरत होती है। सो
एज अ कस्टमर मैं बैंक में जाता हूँ, मुझे हाउसिंग लोन चाहिए, तो मुझे इंटरेस्ट जो लगता है वो करीबन 7-10% प्रिवेलिंग इंटरेस्ट के हिसाब से मुझे लोन मिल सकती है। लेकिन मैं अगर बैंकर हूँ, कोई बैंक में मैं पेरोल पे काम कर रहा हूँ, तो वही बैंक मुझे वो हाउसिंग लोन 2.5-3.5% में ही देती है। तो ये सबसे बड़ा सेविंग और कम इंटरेस्ट पे आपको लोन मिल रहा है। अगर हमें कोई पर्सनल वर्क के लिए लोन लेना है, पर्सनल लोन लेना है, शादी करनी है या घर में कुछ काम करना है या कुछ बड़ा खर्चा आ गया, हमें पर्सनल लोन लेनी है, तो नॉर्मली पर्सनल लोन तो बैंक इजीली देती नहीं है। पर्सनल लोन का क्राइटेरिया ये होता है कि 3 साल का आपका रिटर्न सही होना चाहिए, क्लियर कट इनकम होनी चाहिए, आपकी वाइटी इनकम होनी चाहिए, आपका बैंक स्टेटमेंट 1 साल का सही होना चाहिए, सिविल रिकॉर्ड आपका सही होना चाहिए। ये सब क्राइटेरिया अगर मैच होता है तब जाके बैंक आपको पर्सनल लोन देने के लिए रेडी होती है। लेकिन पर्सनल लोन में भी क्राइटेरिया आ जाता है कि आपका सब कुछ डॉक्यूमेंट सही है, आपका फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन सब कुछ सही है, फिर भी बैंक आपको 12-18% इंटरेस्ट चार्ज करते हैं। जबकि आप बैंकर हो, आपको पर्सनल लोन लेनी है, तो आपके लिए बड़ा हेडेक नहीं है, क्योंकि आपका पूरा फाइनेंशियल रिकॉर्ड तो बैंक के पास है, सैलरी भी बैंक ही दे रही है। तो अगर आप पर्सनल लोन डिमांड करते हो तो पर्सनल लोन का रेट जो होता है वो सिर्फ 4% तक का ही होता है। तो वो 4% मतलब कितना सेविंग होता है, जो मार्केट में रेट कहीं भी इतना रेट से नहीं मिलता है। सो पर्सनल लोन मतलब आपको इजीली आप लोन गेन कर सकते हो, वो भी हार्डली 33% चार्ज में, जो मार्केट रेट पे। व्हीकल लोन लेनी है, बड़ा तो कुछ होता है, जॉब अच्छा होता है तो फैमिली का नेक्स्ट प्रायोरिटी होता है, घर के बाद जो होता है, शादी के बाद जो होता है वो कार होती है। कार लोन आजकल मार्केट में इजीली मिलती है, लेकिन चार्जेस बहुत है। कोई भी पर्सन को कार लोन लेनी है, अगर वो रेगुलर कस्टमर बैंक का है, तो कार लोन का रेट जो होता है वो 9-14% होता है, और 70% तक का फाइनेंस मिलता है, मतलब 10 लाख की कार आपको 7 लाख का लोन मिलेगा। अगर आप बैंकर है, आपको पर्सनल कार लोन लेनी है, तो आप जितना भी कोटेशन कार का रखते हो, 99% वो पूरा का पूरा आपको लोन दे देते हैं, मतलब 100% फाइनेंस बैंक आपके लिए करती है, क्योंकि आप बैंकर हो। और आगे जाओ तो बैंक कार लोन पे जो इंटरेस्ट रेगुलर कस्टमर को 9-14% लगता है, उसके सामने बैंकर के लिए 4% होता है। तो बैंक अपना स्टाफ के लिए जी जान लगा देती है, इतना सारा बेनिफिट देती है, बिकॉज कि वो स्टाफ को अपना एक एसेट समझती है। जितना अच्छा मेरा स्टाफ है, इतना अगर फैसिलिटी हम लोग देते हैं, क्योंकि वो फोर्सफुली आरबीआई के अंडर में आ जाते हैं, उसको सब रूल्स एंड रेगुलेशन आरबीआई के लगाते हैं। तो आप भी अगर बैंक में पैरोल पे है, तो आपको वो जॉब मिलेगी जो आपकी ड्रीम करियर रहेगी। और बैंक जॉब के लिए लोग क्यों जाना चाहते हैं, क्योंकि एक तो सोशली आप स्टेटस बन जाता है, दूसरा एक हॉलीडे का भी बड़ा बेनिफिट होता है बैंक्स में। आप देखो एवरी सेकेंड को सैटरडे बैंक बंद रहता है, संडे बंद रहता है, हर एक गवर्नमेंट हॉलीडे में बैंक में छुट्टी रहती है। और आगे जाओ आपको 40 से 50 लीव देती है बैंक 1 साल की, जो आप अपने पर्सनल यूज में खर्च कर सकते हैं। फीमेल कैंडिडेट अगर बैंकर बनती है, तो उसको शादी के बाद मैटरनिटी लीव लेनी है, तो 6-8 महीने की मैटरनिटी लीव भी बैंक देती है। तो ऐसा तो कोई इंडस्ट्री मार्केट में नहीं है। कॉर्पोरेट इंडस्ट्री में जाओ तो भी वर्क प्रेशर इतना होता है, छुट्टियां भी लिमिटेड होती है, शिफ्ट का जॉब भी हो सकता है, जबकि यहाँ पे ऐसा नहीं है। बैंक में एक स्टैंडर्ड जनरल शिफ्ट का जॉब होता है, ठीक है। सो आजकल यंगस्टर बैंक जॉब के पीछे इसीलिए थोड़े क्रेजी है। पहले कोरोना से पहले क्या था कि 70% कैंडिडेट को इंटरेस्ट था कि हाँ बैंक जॉब करना है, बट कोरोना जब चला पूरा साल और ये दूसरा साल भी स्टार्ट हो गया है, तो कोरोना इससे पैंडेमिक टाइम में बैंक जॉब का वैल्यू बहुत बढ़ गया है, क्योंकि रिलायबिलिटी बहुत है, कोई टेंशन नहीं है, लॉन्ग टर्म जॉब है, अगर पेरोल पे है तो जॉब छूटने का भी वहाँ पे कोई इश्यू नहीं है। सो बैंक जॉब में रिस्पेक्ट है, सेफ्टी है, सिक्योरिटी है एंड स्टेटस है, और यही रीजन है कि ये जॉब लेने के लिए बहुत सारे यंगस्टर आगे जाते हैं। आप लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग से बिलोंग करते हो, बहुत अच्छा फील्ड है मैकेनिकल, बट वहीं पे भी वापस वही आ जाता है कि कितना नया जॉब जनरेट हो रहा है। सो जॉब मार्केट में मैकेनिकल इंजीनियर के लिए बहुत कम जनरेट होती है, तो हमें आगे जाके कुछ ना कुछ फील्ड चेंज करना पड़ता है। और अगर हम मैकेनिकल लाइन में ही अपना करियर बनाना चाहें तो बहुत अच्छा ऑप्शन है, बट हमारी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से हमें कोर लेवल का जॉब नहीं मिलता है, तो फिर हम क्या करते हैं, मास्टर्स करने जाते हैं, या फिर और फिर में गवर्नमेंट जॉब में या कोई प्राइवेट बैंक में अपना करियर बनाना चाहते हैं। तो ये ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, आप गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन कर सकते हो, 1-2-3 साल मेहनत करो उसके पीछे, तो शायद आपका नसीब साथ है तो गवर्नमेंट जॉब भी आपके पास आती है।
उसके सामने एक प्राइवेट बैंक जॉब भी ऑप्शन है जिसमें 2-3 महीना ही मेहनत कर लो तो भी प्राइवेट बैंक आपको मिल जाती है और वही बेनिफिट सब लेके आती है और इतना लंबा करियर आपको प्लानिंग करके देती है कि अगले 60 साल जबकि आपकी एज 60 साल होगी तब तक आप बैंक में काम कर सकते हैं। तो आप मैकेनिकल इंजीनियर हो अपना अच्छा भला जो भी है सोच सकते हैं। प्राइवेट बैंक में अगर कोई भी आपको गाइडेंस चाहिए जॉब लेने के लिए तो मैं हम लोग है यहाँ पे सूरत में ही बैठते हैं, आप लोग सूरत के आसपास है कभी भी हमें कॉल करके हमें मिल सकते हैं, पर्सनली गाइडेंस ले सकते हैं कैसे करना है। अभी प्राइवेट बैंक जॉब लेने के लिए क्या क्या स्किल चाहिए जिसमें मेरा टॉपिक्स का था इम्पोर्टेंस ऑफ कम्युनिकेशन स्किल एंड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, तो यही चीज वहाँ पे भी शायद प्राइवेट बैंक, क्योंकि प्राइवेट बैंक जो है कॉर्पोरेट इंडस्ट्री है, बड़ा कंपनियां है, बड़ी ब्रांड है, बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी 2 से 5-5 हज़ार ब्रांचेस है, तो ऐसी कंपनी में ऐसी बैंक में काम करने जाना है तो कुछ स्किल रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि प्राइवेट बैंक कभी टेस्ट तो लेती नहीं, रिटन टेस्ट बहुत कम लोग लेते हैं, सिर्फ इंटरव्यू करते हैं, तो वो इंटरव्यू में क्या क्या पूछ सकते हैं। सबसे पहले प्राइवेट बैंक में अगर आपको अप्लाई करना है तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए। कौन सी स्किल्स? कम्युनिकेशन स्किल, कम्युनिकेशन में मिनिमम आपको 3 लैंग्वेज का कैपेबिलिटी अच्छा होना चाहिए, एक आपकी मदर टंग, दूसरी आपकी नेशनल लैंग्वेज और तीसरी आपकी बिजनेस लैंग्वेज, मतलब गुजराती हिंदी इंग्लिश या गुजराती मराठी हिंदी इंग्लिश जो भी आपकी मदर टंग है। सो 3 लैंग्वेज का अच्छा नॉलेज आपको होना चाहिए, स्पीकिंग, रीडिंग एंड लिसनिंग। अगर आप में उसमें कॉन्फिडेंट हो कि मैं इंग्लिश में कम्युनिकेशन अच्छा कर सकता हूँ तो आपके लिए एडेड एडवांटेज है, और ये बैंक चाहती भी है कि जिसका कम्युनिकेशन अच्छा है वो बैंकिंग में अपना करियर बना सकता है। सो फर्स्ट रिक्वायरमेंट टू गेट द प्राइवेट सेक्टर बैंक जॉब इज टू हैव अ एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल। सेकेंड रिक्वायरमेंट बैंकिंग के लिए ये होता है कि आपका डोमेन स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, क्योंकि आप लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग है साइंस बैकग्राउंड से आए हैं तो आपको इतना कॉमर्स भी पता नहीं, आपने बैंकिंग कभी स्टडी भी नहीं किया है, लेकिन प्राइवेट बैंक में ये ड्रॉबैक है कि वो कैंडिडेट में देखते हैं कि कैंडिडेट का डोमेन नॉलेज स्ट्रॉन्ग है कि नहीं। सो डोमेन नॉलेज क्या होता है, प्राइवेट बैंक में कोई थियोरेटिकल नॉलेज नहीं चाहिए, प्राइवेट बैंक इंसिस्ट करती है कि अगर आप मेरे यहाँ जॉब करने आते हो तो आपको बैंक में जो प्रैक्टिकल वर्क हो रहा है ना उसका पूरा नॉलेज होना चाहिए, तो वो आपको कहीं से ट्रेनिंग लेना पड़ेगा, वो 2-3 महीने का 1.5-2 महीने का भी ट्रेनिंग होता है जिसको बैंक डोमेन ट्रेनिंग बोलते हैं। बैंक में क्या क्या वर्क होता है, कौन सी पोस्ट का क्या रोल होता है, बैंक की प्रोडक्ट क्या क्या होती है, वो प्रोडक्ट कैसे वर्क होती है, बैंक में कस्टमर को कैसे एक्विजिशन कराया जाता है, कैसे सर्विसेस दी जाती है, ये सभी कुछ ट्रेनिंग डोमेन नॉलेज की ट्रेनिंग में आ जाती है। सो ये चीज़ आपका बैंक डोमेन स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। और तीसरा रिक्वायरमेंट बैंक जॉब का है कि एटीट्यूड आपका क्लियर होना चाहिए। एटीट्यूड इज अ वेरी वाइड फील्ड, बट एटीट्यूड में नॉर्मली बैंकर्स एटीट्यूड में ये होना चाहिए कि आपका जो स्किल है कस्टमर ओरिएंटेड होना चाहिए, आपको दूसरों की सेवा करने में मजा आना चाहिए, दूसरों को आनंद आना चाहिए, आपको आपका ये एटीट्यूड ऐसा होना चाहिए कि कोई भी कस्टमर हो मैं उसको टेक्निकली एंड मेरी कम्युनिकेशन स्किल से मेरे एटीट्यूड से मैं उसको कन्विंस कर पाऊँ। तो ये थर्ड जो क्वेश्चन है एटीट्यूड, उसके ऊपर आपको बहुत सारा काम करना पड़ता है, एटीट्यूड इज अ पार्ट ऑफ पर्सनालिटी डेवलपमेंट। सो बैंक जॉब और वो भी प्राइवेट सेक्टर में 3 रिक्वायरमेंट है, कम्युनिकेशन स्किल एक्सीलेंट होनी चाहिए, डोमेन नॉलेज स्ट्रांग होना चाहिए, और तीसरा एटीट्यूड आपका बैंकर्स टाइप का दैट मीन्स सर्विसिंग एटीट्यूड होना चाहिए। तो ये 3 स्किल आपको बना के रखना है, उसके लिए जरूरत रहे तो अपने आप को ट्रेन भी करना पड़ेगा। अभी मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन जो था, व्हाट आर द इम्पोर्टेंस ऑफ कम्युनिकेशन स्किल। सो कम्युनिकेशन स्किल का इम्पोर्टेंस तो कोई भी इंडस्ट्री में है, कि चाहो आप इंडस्ट्री मैकेनिकल इंजीनियरिंग में जाओ या फिर आप कोई भी आईटी इंडस्ट्री में जाओ या फिर कोई सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में जाओ या कोई इंजीनियरिंग फर्म में जाओ या फिर बैंकिंग इंडस्ट्री में जाओ, कम्युनिकेशन स्किल जितना आपका स्ट्रॉन्ग है उतना आपका करियर अच्छा रहेगा। उसमें सबसे पहला हमें जो हेडेक हो रहा है वो कम्युनिकेशन स्किल इन इंग्लिश। बच्चों का यही बोलना है कि सर हमने 12वीं तक तो इंग्लिश पढ़ा थोड़ा बहुत, कॉलेज में भी बहुत पढ़ा, बहुत सुना, बहुत लिखा, लेकिन फिर भी हमें इंग्लिश बोलने में हिचकिचाहट हो रही है, हेसिटेशन हो रही है, तो उसको कैसे डेवलप करें। देखो इंग्लिश बोलना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इंग्लिश बोलने से पहले हम दिमाग में क्या एक परसेप्शन लेके आते हैं, हमने एक इमेज बना के लेते हैं, हमें इतनी अगर इंग्लिश नहीं आ रही है, हम इंग्लिश बोलने का ट्राई कर रहे हैं लेकिन ट्राई करने से पहले ही हम सोच रहते हैं कि वो सामने वाला क्या सोचेगा। इंग्लिश बोलना कोई बड़ी बात है ही नहीं, हम लोग
सामने वाला क्या सोचेगा, मुझे इंग्लिश आएगी तो गलती होगा, ग्रामर का मुझे प्रॉपर नॉलेज नहीं है, तो ऐसे केस में क्या है, हम ज्यादातर अवॉइड करते हैं इंग्लिश बोलना। देखो इंग्लिश बोलना जब अवॉइड करते हो ना, तो प्रॉब्लम यही होती है कि विदाउट प्रैक्टिस आप कभी परफेक्शन के मोड पे जा नहीं सकते। तो अगर इंग्लिश बोलनी है तो उसका एक ही इलाज है कि आपको इंग्लिश स्टार्ट बोलना करना पड़ेगा। तो कैसे स्टार्ट करें? इंजीनियर कल हमारा हर दिन का सेमिनार में यही क्वेश्चन आता है, इंग्लिश आती तो है लेकिन हमें डर लगता है या वो होता है हेजिटेशन होता है कि कैसे बोलेंगे। देखो इंग्लिश बोलने का वो एक मेरा सिंपल हर बार मैं एग्जांपल देता हूँ स्विमिंग का, मुझे स्विमिंग सीखनी है तो मुझे किनारे पे बैठ के स्विमिंग नहीं आएगी, किताब पढ़ने से स्विमिंग नहीं आएगी। स्विमिंग सीखना है तो मुझे पानी में कूदना पड़ेगा, वहां से मैं थोड़ी भी कभी पहली बार कूदूंगा तो डूब भी जाऊंगा, पानी भी पी जाऊंगा, लेकिन एक दो बार तीसरी बार ट्राई करूंगा तो पता चल जाएगा कि मुझे हाथ पर हिलाने पड़ेंगे तभी जाके मैं स्विमिंग कर पाऊंगा। और यही चीज इंग्लिश में है। इंग्लिश में अगर आपको बोलना है तो आपको कितना भी ग्रामर पढ़ाई करो, कितना भी वोकैबुलरी बनाओ, कितना भी आप वो करो, लिसनिंग करो या रीडिंग करो, नहीं आएगी। इंग्लिश बोलने के लिए इंग्लिश बोलना पड़ेगा। और वो बोल कैसे बोलेंगे, पहले शॉर्ट सेंटेंसेस स्टार्ट करो, छोटे छोटे सेंटेंस। हमारी डे टू डे लाइफ बहुत मतलब होती है, कॉलेज में टाइम निकलता है, फ्रेंड्स के चाल निकलता है, फैमिली में निकलता है, तो हर एक जगह पे हमारे पास चांस है कि हम शॉर्ट सेंटेंसेस स्टार्ट करें। अगर छोटे छोटे सेंटेंस आप बोलना शुरू करोगे तो 8 दिन 15 दिन महीने में ये प्रैक्टिस तो हो जाएगी कि आप थोड़े बड़े सेंटेंस भी बोलना स्टार्ट करोगे। लेकिन आपको इसमें इनिशिएटिव लेना पड़ेगा, बोलने का प्रैक्टिस शुरू करना पड़ेगा। और डरना किसी से नहीं है। देखो कोई भी अपनी बर्थ से ये स्किल लेके नहीं आता है ना, उसके लिए आपको प्रैक्टिस मोड में आना पड़ेगा। जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना इंग्लिश अच्छा होगा। और दुनियादारों की है ना, सामने वाले का या जो लोग आपको सुन रहे हैं ना, उसका टेंशन छोड़ दो। हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है कि हम यही सोच लेते, खुद एक इमेज बना लेते हैं कि वो क्या सोचेगा। उसने तो सोचा ही नहीं है अभी तक, उसने आपको कभी बोला नहीं कि आप खराब बोल रहे हो, आपका ग्रामर का मिस्टेक है, आपको वर्ड पावर नहीं आ रही। लेकिन जब हम बोलने का शुरू करते हैं उससे पहले हम सोच लेते हैं कि अगर मैं गलत बोलूंगा तो ये ऐसा बोलेगा, ये वो सब बोलेगा, ऐसे कमेंट करेगा, तो ये हमारा दिमाग का इशू है, हमारा खुद का प्रॉब्लम है। हम परसेप्शन लगा लेते हैं, लोगों की एक इमेज बना देते हैं कि ये ऐसा सोचेगा, उसने बोला नहीं है फिर भी हमारा ये थिंकिंग चलता रहता है, और यही रीजन है कि हम बोल नहीं पाए। तो ये टेंशन छोड़ दो, स्टार्ट डूइंग द प्रैक्टिस। आईने के सामने चेयर लगा कर बैठ जाओ, बस तो अपना इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करो कि कॉन्फिडेंटली अपना इंट्रोडक्शन दे पाओ। ठीक है, इंट्रोडक्शन दे, देखो नॉर्मली कभी भी कंपनी में जाओ तो इंट्रोडक्शन देने का भी एक्सपायर होता है, यू हैव अ 30 to 45 seconds इन विच यू हैव टू गिव ब्रीफ इंफॉर्मेशन अबाउट योर यू, अबाउट योर एजुकेशन, अबाउट योर फैमिली मेंबर्स एंड अबाउट योर एक्सपीरियंस और हॉबीज। तो ये इंट्रोडक्शन लेवल जो है ना, आईने के सामने चेयर लगा के बैठो, अपना फेशियल एक्सप्रेशन देखो, और इंग्लिश में ही इंट्रोडक्शन हमें क्लियर करना है। सो ये प्रैक्टिस जब आपने आईने के सामने किया 2, 4, 5 बार, अपने बारे में ही हमने अपने आईने के सामने बोला, तो हमारा कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। कोई कभी भी स्टेज पे जाना है या कोई इंटरव्यू में जाना है तो हमें वो इश्यू नहीं रहेगा, क्योंकि हमने उसके ऊपर प्रैक्टिस कर लिया है। और यही ऐसे ही इंग्लिश स्टार्ट होती है बोलना। आप अपने फ्रेंड के साथ बोल दो फ्रेंड मिलकर भी ये प्रैक्टिस कर सकते हो, प्रोफेसर लोगों के या मैडम लोगों के साथ भी ये प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हो। वाइबर में भी ज्यादातर हिंदी गुजराती ना बोलो, इंग्लिश में जवाब देने का ट्राई करो। और मेरा रिक्वेस्ट मैडम लोगों से भी है कि आप उसको मोटिवेट करते रहो कि यस बेटा यू आर गोइंग गुड, जस्ट कंटिन्यू योर एफर्ट्स। तो बच्चों को भी मोटिवेशन मिलता है इंग्लिश बोलने का ना। फैमिली में भी बहुत सारे बोलते सर मेरे पास आसपास कोई ऐसा एटमॉस्फेयर नहीं, घर में सब गुजराती बोलते हैं तो हाउ कैन आई डू प्रैक्टिस, तो बहुत अच्छा है। अगर घर में मम्मी इंग्लिश नहीं जानती तो उससे और अच्छा है ना, आप इंग्लिश में बोलो, फिर उसका कन्वर्जेशन करके बताओ कि मैडम मम्मी जो मैंने इंग्लिश बोला था इसका मतलब ये, तो आपका तो दोनों काम हो गया, इंग्लिश भी इम्प्रूव हो गया और बोलने का प्रैक्टिस भी हो गया। सो इफ यू विश यू कैन डू, बट हमें वो डू करने के लिए हमारे पास नहीं करने के हजारों बहाना है, लेकिन करने का हमारे पास एक भी रीजन होना चाहिए, और वो होना चाहिए आपका शॉर्ट करियर, कि मुझे ऐसी इंडस्ट्री में जानी है कि वहां पे मुझे अगर मैं जॉब भी करता हूँ ना तो मेरा एक लेवल बनता है, मैं 60 साल लंबे करियर बनाने के लिए प्लानिंग कर रहा हूँ। सो ग्रेजुएशन के बाद अभी भी आपके पास 2-3 महीने का टाइम है, अभी से काम पे अगर लग गए तो ग्रेजुएशन के बाद जॉब ढूंढने के लिए आपको मार्केट में जाने की जरूरत नहीं है। और आप लोग भी जानते हैं हमारे आसपास जिन जिन लोगों की कम्युनिकेशन स्किल अच्छी थी उन लोगों का जॉब इमीडिएट हो गया है।
क्योंकि इंडस्ट्री को टेक्नो कमर्शियल आदमी चाहिए, टेक्नो कमर्शियल पर्सन चाहिए, टेक्निकली भी साउंड हो, कमर्शियली भी साउंड हो। कमर्शियली में क्या आता है कि आपकी कन्विंसिंग अच्छी हो, कम्युनिकेशन अच्छी हो, आपका पर्सुएशन अच्छा हो, तो ये सब चीजें कहाँ से आती है, जब आप कॉन्फिडेंटली कम्युनिकेट कर सकते हो। और कॉर्पोरेट इंडस्ट्री में अगर जाना है, बड़ी कंपनी में जाना है, तो वो तो बहुत वहाँ पे वैल्यू होती है कम्युनिकेशन की। तो बच्चों अभी से काम पे लगो, अपना कम्युनिकेशन स्ट्रॉन्ग करना करो। सेकेंड थिंग आता है पर्सनालिटी डेवलपमेंट। तो पर्सनालिटी तो वेरियस बहुत सारा पार्ट है, लेकिन मैं हर बार बोलता हूँ कि अगर आपको अपनी पर्सनालिटी जज करनी है तो पहले अपना स्वॉट एनालिसिस करो, SWOT। स्वॉट एनालिसिस करते हैं तो हमें अपनी स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है, हमारे पास अपॉर्चुनिटी क्या है, हमें कौन कौन सी थ्रेट्स है, ये हमें पता चल जाता है। स्वॉट एनालिसिस रियलिस्टिक मोड में करना है, दूसरों का देख के हमें स्वॉट एनालिसिस नहीं करना है कि बाजू वाला की स्ट्रेंथ है तो मेरी भी यही है, ऐसा नहीं हो सकता। स्वॉट एनालिसिस आपको एक पर एक स्टैंडर्ड एटमोस्फेयर में करना है कि जो है वो है ना, उसको दिखाने के लिए प्रोफेसर लोग या कलीग को दिखाने के लिए आपको अच्छा बताने की जरूरत नहीं। आपकी जो स्ट्रेंथ है वो आपके लिए प्लस पॉइंट है, क्योंकि वही स्ट्रेंथ आपको आगे ले जा सकती है। सो स्ट्रेंथ आपको अपनी जाननी है, दूसरा आपको जानना है अपनी वीकनेसेस, है ना। एज ए इंजीनियर मेरी क्या क्या वीकनेस हो सकती है, अगर मुझे करियर इंजीनियरिंग फील्ड में बनाना है तो मेरी वीकनेस क्या है आज के स्टेज में, वो मुझे पता पहले से होनी चाहिए। हो सकता है यू आर वेरी वीक इन कम्युनिकेशन स्किल, तो ये आपकी वीकनेस है। यू डोंट एज ए मैकेनिकल इंजीनियर यू शुड हैव अ नॉलेज ऑफ कैड इंजीनियरिंग, ऑटो कैड और समथिंग लाइक दैट, काटिया एंड प्रो इंजीनियरिंग एंड ऑल दैट थिंग। लेकिन अगर इंजीनियरिंग फील्ड में करियर बनाना वो चीज़ नहीं है, ये आपकी वीकनेस है। आपकी डिजाइनिंग सॉलिड होनी चाहिए, ठीक है, आपकी ड्रॉइंग अच्छी या ड्रॉइंग आपको रीड अच्छा करना आना चाहिए, या आपकी स्पीड होनी चाहिए, अगर ये नहीं है तो आपकी वीकनेस है। अपनी सेल्स के ऊपर काम करो, क्योंकि वही वीकनेस पे अगर आपने अभी काम किया तो वो शायद आपकी स्ट्रेंथ बन जाए। तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग इंडस्ट्री में उसी के बेस पे आपको जॉब। तीसरा क्वेश्चन आता है अपॉर्चुनिटी। लाइफ में देखो, आप बाहर निकलोगे इंजीनियरिंग करके तो अपॉर्चुनिटी तो बहुत सारी होगी, लेकिन हम जज ही नहीं कर पाते कि वो मेरे लिए है या दूसरों के लिए है ना। तो अपॉर्चुनिटी जज करना आना चाहिए। सामने बाहर निकलोगे तो मार्केट में बहुत कुछ धंधा दिखेगा, जॉब दिखेगा, सब कुछ दिखेगा, लेकिन अगर सही टाइम पे मैं उसको पिक नहीं कर पाया तो मेरे लिए वो बेस्ट हो जाएगा। और अपॉर्चुनिटी मार्केट में कभी बोल के नहीं आएगी कि मैं तुम्हारी अपॉर्चुनिटी हूँ, आपको उसको पकड़ना पड़ेगा, मैं आपको नहीं जाने दे सकता, आप मेरे लिए हो। अगर आपका अपॉर्चुनिटी पहचानने को आपको पता चल गया, अपॉर्चुनिटी क्या होती है, मैकेनिकल इंजीनियर है बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है, जरूरी नहीं है कि आप अपने फील्ड में ही करियर बनाओ, है ना। बैंकिंग में आपको अपॉर्चुनिटी मिल रहा है तो 2-3 महीने का प्रोग्राम अपना ट्रेनिंग के लिए टाइम दो उसको, अगर वो काम कर लिया तो जो 4 साल में आप नहीं कर पाए वो 2-3 महीने में भी हो जाएगा। दूसरा ऐसा है कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आगे बढ़ना है तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग में जॉब बहुत कम है, लेकिन नहीं मिलती ऐसे नहीं, बहुत सारे इंजीनियर मैकेनिकल इंजीनियरिंग को जॉब अपने फील्ड में ही मिलती है, लेकिन उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, क्या हम टेक्निकली स्ट्रांग है, क्या हमें जो मैकेनिकल इंजीनियर में सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट है वो सब आ रही है क्या, क्या हमारी कम्युनिकेशन स्किल इंग्लिश में अच्छी है क्या। तो अगर ये स्किल पहले से आपने उसके ऊपर वर्क किया है, इंजीनियरिंग फाइनल ईयर तक आप उसके लिए रेडी हो गए हो, तो फाइनल करने खत्म करने के बाद आपके पास जॉब आएगी ही आएगी। सो अपॉर्चुनिटी को पकड़ना करो, और उसके लिए जो जो स्किल आपने चाहिए वो लाने का ट्राई करो। और लास्ट में आता है थ्रेट्स। थ्रेट्स मतलब खतरा, मेरे लिए क्या खतरा है, ठीक है ना। बहुत सारी चीजें ऐसी, जैसे मुझे हाइट पे जाने पर डर लगता है तो उसका कोई सॉल्यूशन है नहीं, है ना, तो अवॉइड करो ऐसे माहौल में जाना, है ना। कुछ थ्रेट्स ऐसे रहता है कि जिसमें आपको मतलब परेशानी हो रही है, आपको आपका मतलब दिमाग काम नहीं कर रहा है, ऐसे सिचुएशन में आपको जाने से आपको डर लग रहा है, ऐसी स्किल से आपके चाहिए, शायद आप एक्सपर्ट नहीं है आईटी फील्ड में, आपको लग रहा है कि सर कंप्यूटर इज नॉट माय कप ऑफ टी, है ना। तो कंप्यूटर डिजाइनिंग में आप उसका आप में आपका उस दिमाग उसमें नहीं चल रहा है तो उससे दुनिया खत्म थोड़ी हो जाती है, वो थ्रेट्स है आपके लिए। कोई बात नहीं, आप अपना कम्युनिकेशन स्ट्रॉन्ग करो, है ना। आप टेबल वर्क डेस्क वर्क पे काम ध्यान ज्यादा दो, है ना। टेक्नो कमर्शियल लोगों की भी तो मार्केट में बहुत सारी रिक्वायरमेंट है, तो थ्रेट्स आपके लिए एक थ्रेट्स हो सकती है, लेकिन वही थ्रेट्स आपको दूसरे करियर में हेल्प कर सकती है। तो ये सब होता है पर्सनालिटी डेवलपमेंट में। अभी आज सुबह में ही मैंने एक वीडियो देखा था कि हाउ टू इम्प्रूव माई पर्सनैलिटी और हाउ टू मेक माई पर्सनैलिटी अट्रैक्टिव। सो उसके लिए मैंने एक मैडम का वीडियो भी देखा था,
सो पर्सनालिटी डेवलपमेंट कैसे करना है और इम्प्रूव पर्सनालिटी को आपको इम्प्रूव कैसे करना है उसके बारे में मैं थोड़ा आपको और बता दूं कि चैरिस्मेटिक पर्सनालिटी क्या होती है और वो कैसे इम्प्रूव की जाती है। हमें रोज दीजिए अने अनुभव आवे छे सुपर सीक्रेट्स। हेलो आरिफ सर। यस सर, वेट सर। यस मैडम। हेलो हेलो हेलो। या जस्ट होल्ड ऑन। Is it visible this video? Yes, sir. But audio is not clear, sir. Hello? Only we are able. Audio is not there. Audio is not there? Yes, sir. Just hold on. Now is it clear? No sir, still not audio audible. No. Video is not audible. Sir, your mic is mute. Yeah. Your mic is mute, that's why. Is it audible? Yes, sir, it was. But video, I think it is not playing again. But it earlier it was audible. Okay, right now it's not audible. It is paused. Video is paused. No, not audible, sir. Okay, no worry. So I will explain you what she is want to say. If you want to build your personality charismatically, then what you have to do? Okay, that I'm explaining you. First is that you have to do the conversation, you have to maintain the conversation ratio. What is that? So conversation ratio is, you have to listen 75% and you have to talk 25%. So input your listening skill. Whenever you want to build or whenever you want to make your personality attractive, you have to build the habit of listening. Okay, so try to listen as much as possible. बोलना कम करिए, सुनना ज्यादा रखिए. उससे क्या होता है कि सामने वाले को लग रहा है. आजकल हमारे हर एक रिलेशनशिप में सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है कि हमें कोई सुन नहीं रहा है ना. तो अगर हम सुनना पसंद करेंगे तो लोगों के सामने अपना पर्सनालिटी इंप्रूव हो जाएगा, लोगों को ट्रस्ट बनेगा. हाँ, ये भैया अच्छा है, ये आदमी अच्छा है, ये पर्सन अच्छा है जो मुझे सुन रहा है. सो सबसे पहला पॉइंट आपको है कि आपको अपना लिसनिंग स्किल इम्प्रूव करना है और उसको आपको 75% के मोड पे लेके जाना है. दूसरा आपका जो स्किल रिक्वायरमेंट आता है, सेकेंड जो आपका स्किल रिक्वायरमेंट हो है वो है आपका जस्ट Thank you.
सेकंड लिसनिंग के टाइम पे मैडम ये भी बोल रही है कि जब आप लिसनिंग करते हो तो मतलब एक आइडियली बैठ के लिसनिंग मत किया करो, उसमें आपका नोडिंग होना बहुत जरूरी है, आपको सिर हिलाना जरूरी है, आप उसको हाँ यस ओके वाओ वेरी गुड, अगर आप ऐसे मोड में लिसनिंग करते हो तभी सामने वाले को एहसास होगा कि नहीं सही में कोई मुझे सुन रहा है। सेकेंड आपका करेक्टरिस्टिक होना चाहिए कि आइस ब्रेकर जोक, जब भी आप कोई कन्वर्जेशन कर रहे हो तो आपके पास कुछ ऐसे छोटी छोटी मतलब एक कुछ हंसी मजाक वाली सेंटेंस भी बीच में आ जानी चाहिए। आप वन वे थ्रोइंग कर रहे हो लेकिन साथ में अगर आप थोड़ा बहुत अपना ये नेचर भी रखते हो जिसमें आइस ब्रेकर होता है, मतलब वन वे थ्रोइंग बंद हुआ थोड़ा हंसी मजाक हुआ तो लोग वहां पे इन्वॉल्व होना स्टार्ट करते हैं। हमारे आसपास भी देखते हैं हम लोग कोई प्रेजेंट ऐसा होता है कि बार बार कुछ छोटे मोटे जोक्स बोलता रहता है, कुछ हंसी मजाक करता रहता है तो हम लोग उससे कनेक्टेड रहते हैं। तो दूसरा ये है कि आपका आइस ब्रेकर जोक कहने का एक आदत होना चाहिए जिससे आपकी पर्सनैलिटी अट्रैक्टिव होगी। तीसरा है नेम टैग, नेम कार्ड। नेम कार्ड क्या है, अगर आपको किसी में फेवरेट होना है किसी ग्रुप में सोसाइटी में समाज में कॉलेज में या कंपनी में तो नेम टैग क्या क्या है, नेम टैग ऐसा है कि आप जितना हो सके उतने लोगों का नाम याद रखना शुरू करो। अगर उसके नेम आपको याद रहते तो कभी भी आपको किसी को भी बुलाना है तो नेम से बुलाइए, उससे क्या होता है कि आप एक इम्प्रेसिव आपकी एक अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी बनते हैं। क्यों, क्योंकि सबको अपना नाम बहुत फेवरेट होता है, प्रिय होता है। तो जितने लोगों का मैं सबको यही बोलता कि सोसाइटी में अगर मुझे फेवरेट होना है, अंकल आंटी के बीच में मुझे फेवरेट होना है तो मुझे क्या करना है, मुझे अंकल के बच्चों का नाम याद रख लेना है। आप उसके बच्चे को नाम से बुलाओ, अंकल आंटी ऐसे ही आपके फैन हो जाएंगे कि नहीं ये लड़का ये लड़की बहुत अच्छा है जो मेरे बेटे का नाम भी जानता है। किसी को भी आप कितने टाइम पे बाद मिले लेकिन वो सर या मैडम को कैसे हो या नाम से बुलाते हो, जब तक सबको नाम अपना अच्छा लगता है और आपके लिए वो एक फेवरेट, आप उसके लिए एक फेवरेट बन जाते हो, एक अट्रैक्टिव पर्सनालिटी बन जाते हो। सो नेम टैग आपको बनाना है, उसको याद रखने का ट्राई करना है। चौथा चीज है सीक्रेट सेइंग। सीक्रेट सेइंग क्या है, अगर किसी लोगों के बीच में आपको अपनी पर्सनालिटी अट्रैक्टिव बनानी है ना तो कुछ लोगों को ऐसा ऐसा नजदीक जाके कान में बोले कि भैया मैं आपको अपना सीक्रेट बता रही हूँ या बता रहा हूँ। लेकिन तो सीक्रेट हम किसको बताते हैं, जिस जो हमारे क्लोज होते हैं उसको, हमें सबको अपना अपना छोटा छोटा सीक्रेट अपना बताना है, आजू वाले का सीक्रेट बाजू वाले को नहीं बताना है। ठीक है ना, तो जिसके कान में जाके आप बात करते हैं तो उसको क्या एहसास होता है, देखो किसी ने नहीं बताया उसने मुझे ही बताया, वो भी कान में बताया, दैट मीन्स उसको एक अट्रैक्शन होता है आपसे, वो आपका सीक्रेट, भले आपने सब वो सीक्रेट सबको बताया है कान में जाकर लेकिन आपने उसको सही का सीक्रेट मोड में जाके बताया, दैट मींस उसको आपकी ओर अट्रैक्शन हो जाता है। चौथा बात में जो भी आता है वो है आगे आप सेइंग ऑफ सीक्रेट, सेइंग ऑफ आर्ट ऑफ सेइंग नो, ना बोलने का एक तरीका। देखो हमारे लाइफ में हमारे पास हमारे फ्रेंड भी होते हैं, बहुत सारे लोग भी होते हैं, लेकिन हमारे नो कहने के तरीके ऐसे होते हैं कि लोगों को बुरा लगने लगता है। आर्ट ऑफ सेइंग नो पर्सनालिटी में बहुत मायने करता है क्योंकि हर एक चीज में हमें हाँ बोलना जरूरी नहीं है। सो ये आर्ट ऑफ सेइंग नो क्या होता है, कभी भी कोई काम के लिए आपका मन नहीं कर रहा है या आपके पास टाइम नहीं है, ठीक है, ऐसे केस में अगर आपको ना भी बोलना है तो ना बोलने का तरीका होता है उसको एक आप ना, अभी कोई फ्रेंड आया सुबह में संडे में मॉर्निंग अर्ली मॉर्निंग में है तो चलो हम डूमस जाते हैं ऐसा है वैसा है, अगर आपका इच्छा नहीं है तो नहीं मुझे नहीं आना जाना सोने देना ऐसा बोलने का जरूरत नहीं है क्योंकि वो एक रूड बिहेवियर हो जाता है। लेकिन आप कुछ रीजन बता के ना कैसे बोल सकते हैं, भैया आज नहीं बहुत काम है या मैं थक गया हूँ ऐसा ऐसा कल नेक्स्ट टाइम प्लान कर क्या। सो आर्ट ऑफ सेइंग बहुत हमारा कहने का जो हमारा वे है वो बहुत मायने करता है और आर्ट आप अगर आप ये जान लेते हैं ना आर्ट तो किसी को बुरा नहीं किसी का दिल नहीं दुखा सकते आप। तो ये सबसे पहले बड़ा इश्यू है और बड़े उसके ऊपर आपको वर्क करना चाहिए। एज अ गुड पर्सनालिटी होल्डर यू शुड हैव अ स्किल। सो ये कुछ टिप्स होती थी अच्छी सी पर्सनालिटी की, क्योंकि आप सब बहुत अच्छे कैंडिडेट हो सकते हो, मुझे मैं पर्सनली मिला नहीं हूँ तो मैं ज्यादा जान नहीं रहा हूँ, लेकिन आप भी अपनी पर्सनालिटी में ये चीजें ला सकते हो, अपनी पर्सनालिटी को अट्रैक्टिव बना सकते हो। सो दिस इज ऑल अबाउट माई टूडे सेशन। अभी आप लोग आगे देखो क्या क्या क्वेश्चन आपके है, कुछ क्वेश्चन है तो आप मेरे से डिस्कस कर सकते हैं। थैंक यू मैम, थैंक यू सर। ऑडियंस एनी क्वेश्चन?
हेलो हेलो अनिल अनिल तो वॉइस कट था जाए हाँ सर आपका हसमुख सर का कॉन्टेक्ट नंबर मिल सकता है सर कॉन्टेक्ट नंबर नोट कर लो भैया आप सर चैट बॉक्स में लिख दीजिए चैट बॉक्स में लिख दीजिए सर हसमुख सर जस्ट अ मिनट है थैंक यू सर पर्सनल किसी को भी बात करनी है सुबह 9 से शाम को 9 बजे तक बात कर सकता है ठीक है मेरे से जितना हो सकता है आई विल ट्राई टू हेल्प यू ओके ओके थैंक यू वेरी मच सर फॉर गिविंग सच अ वंडरफुल सेशन अबाउट द करियर अपॉर्चुनिटीज इन स्पेशली फॉर द मैकेनिकल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स So I would like to take the privilege or vote of thanks to you, sir, for sparing your valuable time from your busy schedule. Or sir, one request that if possible yes. in future, after this pandemic period, try to arrange this seminar on person-to-person basis. That is on physical basis. But मुझे ज़्यादा ये चीज़ें online वाली पसंद नहीं है क्योंकि इसमें one way throw होता है मुझे कैंडिडेट से डील करना अच्छा लगता है. जी जी. फेस हो तो ज्यादा मजा आता है हां हां पेशनिंग तभी ज्यादा आता है डेफिनेटली सर सो थैंक यू सर सो ऑन बिहाफ ऑफ द ट्रस्टीज विद्या भारती ट्रस्ट रेस्पेक्टेड प्रिंसिपल डॉक्टर पीयूष जैन सर इंचार्ज हेड प्रोफेसर विशाल धिम्बर सर आवर ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट ऑफिसर डॉक्टर दमयंती बडगामेन हु हैज गिवन दिस अपॉर्चुनिटी टू कंडक्ट दिस इवेंट and all the TNP members also and as well as other faculty members also who have shown their interest for this particular event and last but not the least the audience that the students okay thank you very much for being with us thank you so sir. Here we end our session thank you sir hope we will meet again sir physically now thank you sir okay. So now our session is closed you can leave now Okay, so. Okay, sir.